अरे बुढ़िया यहाँ क्या कर रही है बैठ के? बाप का राज है क्या तुम्हारा? कैसे बैठे हो घर के बाहर? बेटा ये पता बता दोगे, मेरे बेटे ने लिख कर दिया था, हम लोगों को मिल नहीं रहा। जी ब्लॉक दिखाई नहीं दे रहा क्या है? जी ब्लॉक का एड्रेस लेके आई हुई है, यहाँ पे बैठी हुई है घर के बाहर, पागल है? जा यहाँ से। नहीं बेटा ये कैसे हो सकता है, ये मेरे बेटे ने लिख कर दिया है और इस बिल्डिंग का मालिक है मेरा बेटा। मेरे को लग रहा है कि ना बुढ़ापे में कुछ ज्यादा ही सड़ गई है तू, हैं? इतना बड़ा घर है, 4-5 मंजिल का घर, तेरे को अपने बेटे का लग रहा है। अरे तेरा दिमाग ठिकाने पे है कि नहीं बुढ़िया? भाभी है इस घर के ओनर कितना अमीर है? देखिए भाई साहब, आप अपने घर में भी ऐसी बात करते हैं कि आपके घर में माँ बहन नहीं है, हमें से बात करनी चाहिए ना आपको। अरे मैडम आपसे बात करी है मैंने, जब बात कर रहा हूँ ना, जब बात करना तो वैसे भी लड़की से बात नहीं करता। क्या बात करनी है आपको मेरी